हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, वेलकम करता हूं आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी को। आज मैं बहुत ही स्पेशल एक सेल्फी स्टिक एंड मोबाइल स्टैंड का काम भी, आपको मोबाइल स्टैंड का भी काम इससे ले सकते हैं और सेल्फी स्टिक के हवाले से भी। यूट्यूबर के लिए बहुत ही हमें ये सेल्फी स्टिक बहुत ही चीपेस्ट प्राइस में है और काफ़ी क्वालिटीज़ हैं, तो मैंने कहा चलिए इस पर भी वीडियो बना देता हूँ आप दोस्तों के लिए। तो क्योंकि आज पता है गरीब लोग होते हैं, यूट्यूब पे वीडियोस बनाने के लिए इतने पैसे नहीं होते, तो मैंने कहा चलिए चीपेस्ट सेल्फी स्टिक है, सेल्फी स्टैंड भी इसको कह सकते हैं, मोबाइल स्टैंड भी कह सकते हैं, DSLR स्टैंड भी कह सकते हैं इसको। इस हवाले से वीडियो लेके आया हूँ आप दोस्तों के लिए। इसका फुली रिव्यू दूंगा, सारी डिटेल में आपको बताऊंगा कि कैसे आप घर में बैठे ही बिल्कुल 100 रुपया, सिर्फ जस्ट 100 रुपीज़ इन्वेस्ट करके आप इससे काम ले सकते हैं। यूट्यूबर के लिए बहुत ही अच्छे से वीडियोस बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसकी लेंथ बता देता हूँ। यहाँ पे चेक कर लें थोड़ी इसकी लेंथ तो आपको पता ही है, काफ़ी बड़ी है। जितनी भी आप इजीली इसको लंबा कर सकते हैं। ये यहाँ पे बटन लगा होता है यहाँ पे इसका, और ये मोबाइल पे अटैच होता है इसके। मैं ये देखें जो क्वालिटीज़ हैं, यहाँ पे आप इसका अपने मोबाइल फ़ोन को यहाँ पे आप स्टैंड कर सकते हैं यहाँ पे। और उसके साथ साथ जो DSLR होता है, DSLR यहाँ पे आप अपने DSLR को भी अटैच कर सकते हैं और यूट्यूब के लिए वीडियो बना सकते हैं बहुत ही अच्छे से। ठीक है, ये क्लिप इसका लगा होता है, यहाँ पे आप चेक कर लें। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये क्लिप है इसका। यहाँ पे आप इसको उतार के अपने DSLR को भी यहाँ पे अटैच कर सकते हैं। काफ़ी क्वालिटीज़ हैं, इसलिए एक सेल्फी स्टिक के तौर पे भी है मोबाइल, और मोबाइल स्टैंड को भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की ये जो बहुत चीपेस्ट प्राइस है, और ऑनलाइन भी आप इसको बाई कर सकते हैं। जस्ट 100 रुपये में आप इस अपना काम कर सकते हैं यूट्यूब पे। छोटी सी वीडियो थी, उम्मीद करता हूँ पसंद आएगी। वीडियो पसंद है तो लाइक ज़रूर करें इस वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर।